7 मिलियन लोगों ने इस प्रोडक्ट को पहले ही देखा हुआ है, क्योंकि पिछली गर्मी में ही तो मैंने इसको शेयर किया था। फाइनली इस बार फिर से शेयर कर रही हूँ बिकॉज बहुत ही तपतपाती गर्मी वापस से होने लगी है। तो ये है छोटू सा मिनी कूलर जिसमें आपको पानी डालकर आइस क्यूब डालना है। सामने फ्रंट में आप थोड़ी सी फ्रेग्रेंस डाल दोगे तो बढ़िया ठंडी खुशबू वाली हवा मिलेगी। 3 टाइप के स्पीड मोड मिल जाते हैं। ये सेकंड बटन आप ऑन करते हो तो बढ़िया अच्छी फॉग वाली ठंडी ठंडी हवा मिलेगी। 3 से 4 घंटे ये इजिली ऐसे ही चलता रहता है, ठंडी हवा फेंकता रहता है। जब पानी खत्म हो जाए तो वापस से आप डाल सकते हो। अब गर्मियों में ढेर सारा बिल बचाना है ना, तो ये वाला छोटू मिनी कूलर जरूर ट्राई करो। किसी को गिफ्ट देना है तो भी देख सकते हो। लिंक्स के लिए जल्दी से मुझे फॉलो करके कमेंट कर देना, मैं भेज दूंगी।